बिल्कुल ढीला छोड़ो, गर्दन को रिलैक्स छोड़ो। वेरी नाइस। अगेन रिलैक्स, सांस लो, इनहेल करो, एक्सेल। वेरी गुड। उल्टा लेट जाइए। आराम से। वेरी गुड। दोनों हाथ पीछे लेके बढ़ाएं। यस। गर्दन को बिल्कुल ढीला छोड़ देना आपको। करिए, नाक से सांस लो, मुंह से छोड़ो। वेरी गुड। गर्दन को इस तरफ करिए, इनहेल करो, सांस लो, छोड़ो मुंह से। वेरी गुड। बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए, सांस लो, छोड़ो मुंह से। वेरी गुड। सांस लो, छोड़ो। वेरी गुड। मेरी तरफ करवट लो। बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए, इस पाँव को सीधा कर दो। यस। बिल्कुल ढीला छोड़ देना, पाँव को यूं रखो। वेरी नाइस। सांस लो, नाक से सांस लो, छोड़ो मुंह से। वेरी गुड। उधर टर्न करो। बिल्कुल ढीला छोड़िए मुंह। यस। नाक से सांस लो है, छोड़ो मुंह से। वेरी गुड। सीधा लेट जाओ, पाँव सीधे कर दो। बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए। वेरी गुड। ढीला छोड़ो। ढीला छोड़ो। वेरी गुड। करवट लेके बैठ जाइए। हाँ तो मुझे ढीला छोड़ो। वेरी गुड। सांस लो, छोड़ो। वेरी गुड। सांस लो, छोड़ो। रिलैक्स। कमर सीधे रखो, हाथ ढीला छोड़ो। मैं सांस लो, नाक से छोड़ो। वेरी गुड। इसको लो, नाक से सांस लो, छोड़ो। वेरी गुड। खड़े हुए। अब बताइए कैसा लग रहा है आपको? इधर मुंह करके बताइए कैसा आराम लग रहा है आपको?